हाँ जी भी दोस्तों की हाल चाल है। ठीक ठाक सारे। ਅੱਜ ਤਰੀਕ ਹੈਗੀ ਜੇ ਜਨਵਰੀ 16 ਵਾਰ ਹੈਗਾ ਥਰਸਡੇ ਔਰ ਮੈਂ ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਵੀਡੀਓ ਪਾਣੀ ਸੀਗੀ ਆਪਣਾ ਦੂਸਰੀ ਕਿ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਰ ਲੈਣਾ ਕਿਉਂ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, ਬਟ ਕੀ ਹੋਇਆ ਕਿ ਵੈਦਰ ਬਹੁਤ ਖਰਾਬ ਹੈ ਬਾਹਰ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਬਾਹਰ ਜਾ ਕੇ ਵੀਡੀਓ ਨਹੀਂ ਬਣਾ ਸਕਿਆ, ਬਟ ਉਹ ਮੈਂ ਨੈਕਸਟ ਪਾਵਾਂਗਾ। ਤੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਕਾਰ ਵਾਸ਼ ਤੇ ਚੱਲਿਆ ਸੀਗਾ ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਚਲੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਜ ਆਪਣਾ ਅਮਰੀਕਾ 'ਚ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਵੀ ਕਾਰ ਵਾਸ਼ ਕਿੱਦਾਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ। ਲੇਜ਼ਰ ਕਾਰ ਵਾਸ਼ ਟੱਚ ਫ੍ਰੀ। ऐसे डिफरेंट तरह के कार वाश होंगे ने, टच फ्री है, टच वाला है, सॉफ्ट टच है, बट जो असी अज करान जा रहे हैं वो है लेजर कार वाश टच फ्री। चलो चलो अज तुम अज दिखाने भी लेजर वो कार वाश किदा होंगे इतने अपना टच फ्री जोड़ा है, कोई चीज़ टच नहीं करती। आज लेट्स गो। तो ये हम पहुंच गए हैं कार वाश पे। अभी आपको दिखाते हैं यहाँ पे कि जो है वो ऑटोमेटिक कार वाश कैसे होता है और टच फ्री। इसमें जो है गाड़ी कोई टच नहीं करता, कोई कुछ नहीं है, सिर्फ बाहर से आपकी गाड़ी जो है लेज़र के साथ साफ होएगी। सो इसको कहते हैं टच फ्री कार वाश। ठीक है जी। तो अभी आगे आपको दिखाते हैं कि ये कार वाश कैसे चलता है। अभी हम लाइन में लगे हैं। मेरे आगे एक गाड़ी अभी खड़ी है, उससे आगे एक गाड़ी ऑलरेडी धुल रही है और अभी वो गाड़ी निकलेगी, फिर इसकी बारी आएगी, फिर मेरी बारी आएगी। चलो ये गाड़ी गई आगे और अब जो है ये देखो अगली गाड़ी धुलनी शुरू होगी। जो इसने पैकेज लिए इसके टायर साफ हो रहे हैं अभी। ठीक है जी। ये देखो अब ये गाड़ी आगे चलेगी, कांटा आ गया इसका मतलब यहाँ गाड़ी खड़ी कर दो, इसे आगे नहीं लेके जानी है। और ये कार वाश शुरू हो गया। इसमें डिफरेंट तरह के पैकेज हैं, आपने क्या कुछ कराना है क्या नहीं कराना है वो सारे साइड में लगे हुए हैं। कितने डॉलर में क्या कुछ होता है। $13 का पैकेज है, 11 का पैकेज है, $9 का है, $7 का है। उसमें डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें हैं कि क्या कुछ होता है। इसमें वैक्स है, टायर वॉश है, ये है वो है। $7 में सिर्फ जो है वो हाई प्रेशर वॉश है, स्पॉट फ्री रिंस है और एयर ड्राई है। जो सबसे बड़ा पैकेज $13 का, उसमें अंडर बॉडी वॉश है, मतलब नीचे से गाड़ी साफ होगी, व्हील ब्लास्ट है, हाई प्रेशर वॉश है, हाई प्रेशर वॉश, फिर ट्रिपल फोमिंग पॉलिश चढ़ेगी आपकी गाड़ी के ऊपर, क्लियर कोट कंडीशनर होएगा, स्पॉट फ्री रिंस और फिर एंड में एयर ड्राई। ये भी आगे गाड़ी जो साफ हो रही है आप देख रहे हैं, ये होता है लेजर कार वॉश, टच फ्री लेजर कार वॉश। बस अंदर ले जाके अपने गाड़ी खड़ी करी हुई है और जो मशीन जो है अपने आप घूम रही है, गाड़ी साफ कर रही है। इसके बाद मेरी बारी है। इसके पैसे कहाँ देने हैं, क्या करना है, फिर इसको गाड़ी के वॉश हो जाए, फिर मैं पे करता हूँ, फिर दिखाता हूँ आपको। ठीक है जी। क्या बात है, लेजर वॉश टच फ्री। ये अभी गाड़ी के ऊपर पहले साबुन मारा है मशीन ने, अब इसके ऊपर पानी बज रहा है। टोटली ऑटोमेटिक है, आपको कुछ नहीं करना है, बस अंदर गाड़ी में बैठे रहो, अंदर जाके गाड़ी लगा दो, इतना काम है आपका। पैसे भी देने पड़ेंगे, फ्री में नहीं होएगा। अभी बताऊंगा आपको पैसे कैसे देने हैं यहाँ पे। और फिर उसमें आप सिलेक्ट कर सकते हो कि आपको कौन सा कार वाश चाहिए है। जैसे कि लिखा है यहाँ पे $13 का, $11 का चाहिए, $9 का, $7 का, कौन सा कार वाश कराना है आपने। ऑलमोस्ट डन हो गया इसका। ये पानी का जो प्रेशर डल रहा है इसको कहते हैं हाई प्रेशर वॉश। ये एंड में जा रहा है, इसको कहते हैं स्पॉट फ्री रिंस।
मतलब जैसे बारिश का पानी है, ऐसे प्रेशर वाला पानी नहीं है। स्पॉट फ्री रेंस हल्का हल्का जैसे बारिश का पानी पड़ता है वो डल रहा है इसके ऊपर। और ये अब ड्रायर चल गया है, इसको कहते हैं एयर ड्राई। अभी पूरी गाड़ी पे हवा मार के इसको पूरी गाड़ी सुखाएगा। ये गाड़ी सूख रही है। बस ये लास्ट स्टेज है कार वॉश की, और इसके बाद ये गाड़ी इनकी चमक गई है। इसके बाद हमारी गाड़ी धुलेगी। जब मेरी गाड़ी धुलेगी तो मैं आपको गाड़ी में बैठाऊंगा, दिखा नहीं सकता ये कैसे धुलेगी मेरी गाड़ी। इसलिए अच्छी बात है कि मेरे से आगे एक गाड़ी खड़ी थी तो आपको दिखा सका कि जो है ये लेज़र वॉश कैसे होता है, टच फ्री लेज़र वॉश। क्योंकि मैं अपनी गाड़ी में खुद बैठाऊंगा तो खुद अपनी गाड़ी में उतर के दिखा नहीं सकता आपको बाहर से ना। सही है जी। ये बस अब गाड़ी पे हवा बज रही है इसकी और ड्राई हो रही है गाड़ी। ऑलमोस्ट डन हो गया कार वॉश पूरा इनका भाई साहब का। हम भी अभी 13 वाला कार वॉश कराएंगे, इसमें सब कुछ होएगा। अंडर वॉश, व्हील ब्लास्ट, हाई प्रेशर वॉश, फिर से प्री वॉश, ट्रिपल फोमिंग पॉलिश, क्लियर कोट कंडीशनर, स्पॉट फ्री रेंस, और एंड में होगा एयर ड्राई। ठीक है जी। वो जगह हरा एरो, इसका मतलब गाड़ी डन है। और चलो निकलो यहाँ से बाहर, अगले बंदे को आने दो। ठीक है जी। लो जी, अब आ गई हमारी बारी। अभी आपको दिखाते हैं कैसे पे करना है। बाकी आपको गाड़ी वॉश करती नहीं दिखाऊंगा अपनी, तो मैं खुद गाड़ी में बैठा हूँ। ठीक है जी। ये देखो यहाँ पे करते हैं, ये मारेंगे यहाँ पे क्रेडिट कार्ड। Please select your wash package. अब हमने सिलेक्ट करा है इस पे, सॉरी, ये $13 वाला। Do you want a printed receipt? पूछ रहे रसीद लेनी है? हाँ जी लेनी है, इसलिए यस दबा दिया हमने। Please take your receipt. लो The जी, wash is available. रसीद नहीं Please लिख ली, enter पेपर ही नहीं है wash इसकी now. रसीद में। ठीक है जी, कहता है वॉश इज रेडी। चलो ठीक है, अब ग्रीन एरो बज गया, अब गाड़ी साफ कराते हैं। ठीक है जी, ओके। लो जी, हम अब गाड़ी में बैठे हैं, हमारी गाड़ी वॉश होएगी। और मैं रिवर्स कैमरा करके दिखाता हूँ आपको हमारी गाड़ी में क्या है। मैं सिर्फ गाड़ी में बैठा हूँ अंदर। अच्छा, जो वाइपर चल रहे हैं, मैंने सोचा था कि इसको बंद कर सकता हूँ, बट ये जो है ऑटोमेटिक वाइपर हैं। जब भी बारिश पड़ेगी कुछ भी है, इसमें सेंसर लगा हुआ है, ये वाइपर अपने आप चल पड़ते हैं। इसलिए इन वाइपर को मैं बंद नहीं कर सकता। अभी नई गाड़ी ली है ना, तो इसका फंक्शन नहीं पता है। तो इसमें जो है सेंसर लगा हुआ है, तो जब भी आपकी गाड़ी में ऊपर पानी डलेगा, बारिश डलेगी, ये वाइपर जो है अपने आप चल पड़ते हैं। वो सामने दिखा भी रहा है क्या कुछ हो रहा है। पहले क्लीनिंग हुई है, अब ये वॉशिंग हो रही है, फिर उसके बाद पॉलिश पे आएगा। वो सामने दिखा रहा है सब कुछ क्या कुछ हो रहा है। बट वाइपर बड़ी तेज चल रहा है, आपको दिख भी नहीं रहा होगा, पर मैं गाड़ी के अंदर ही बैठा हूँ। लो जी, क्लीनिंग के बाद वॉशिंग, अभी इससे आगे पॉलिश होएगी। ऐसे करता हूँ, मैं गाड़ी बंद कर देता हूँ ताकि वाइपर बंद हो जाए। लो जी, वाइपर बंद हो गए, मैंने गाड़ी बंद कर दी है। ये अभी इन्होंने साबुन मारा है, इसके ऊपर सोप बजा गाड़ी के ऊपर। चाबी भी निकाल ही दूँ मैं, पता लगा गाड़ी यहीं खड़ी रहेगी। एक सारी गाड़ी पे अब देखो, इधर सारे साबुन बच गया है। ठीक है जी।
अभी मुझे दिख नहीं रहा अभी अगला क्या स्टेप करेंगे। ये लो जी, ये इन्होंने हाई प्रेशर पानी भेजा है गाड़ी पे। इधर से देखो आप, ये साइड से मेरी, ये देखो ये हाई प्रेशर। ये घूम के दूसरे साइड में आ जाएगा। इधर से चला गया अभी, ठीक है जी। ये वॉशिंग हो रही है अभी, उसके मुताबिक ये सामने दिखा रहा, कह रहा वॉशिंग कर रहे हैं अभी ये। अब इससे नेक्स्ट स्टेप है पॉलिशिंग। अभी आ गया पॉलिशिंग पे, अभी इसके ऊपर पॉलिश गिरेगी। लो जी, ये आ गई है अब ये पॉलिश पूरी गाड़ी के ऊपर, ठीक है जी। अभी इससे अगला स्टेप क्या था मुझे दिख नहीं रहा है। तो बारिश वाला पानी गिर दिया इन्होंने। अच्छा, पॉलिश के बाद इन्होंने पानी गिरा है हल्का हल्का बारिश वाला। अब ये कह रहे हैं अगला स्टेप है सरफेस प्रोटेक्टेंट। तो इसको प्रोटेक्ट करने के लिए कलर को, गाड़ी के आपके सारे कलर उसको चलेगा। ये आ गया इधर से पानी मेरे राइट साइड से, ये जा रहा है, देखिए बस आप गाड़ी के अंदर बैठे रहो और इसकी गाड़ी वॉश का नज़ारा लेते रहो। कार वॉश का टच फ्री है, कोई टच नहीं है, कपड़ा नहीं है, छूना नहीं, किसी ने कुछ नहीं है, लेना नहीं देना नहीं, ठीक है जी। तो नेक्स्ट स्टेप है स्पॉट फ्री रिंस। स्पॉट फ्री रिंस उसका मतलब कि ये जो है हल्का हल्का बारिश वाला पानी डालेंगे अभी इसके ऊपर रिंस करने के लिए। ये आ गया इधर से पानी, स्पॉट फ्री रिंस। ये देखो, ये जैसे बारिश का पानी होता है ना, हल्का हल्का, प्रेशर वॉश नहीं, हल्का हल्का। बस ये अब चल पड़ा है जी एयर ड्रायर। अब ये गाड़ी हमारी ड्राई हो जाएगी और उसके बाद हमारी छुट्टी। करें गाड़ी स्टार्ट, गाड़ी करनी स्टार्ट हमने। बस ये लास्ट स्टेप है, इसके बाद हमारी गाड़ी डन। ये हो गया एयर ड्राई। ये ड्रायर चल रहा है, इसमें से हवा निकल, सारा कुछ इसमें से निकलता है, पानी इसमें से निकलता है, हवा इसमें से निकलती है, पॉलिश इसमें से निकलती है, सब कुछ इन छोटे छोटे छेद हैं इन्हीं में से निकलता है सब कुछ, ठीक है जी। गाड़ी की चमक, जो वाइपर ऑटोमेटिक है, पानी डला हुआ है इसलिए जो अपने आप चली जा रहे हैं, ये बंद नहीं होते हैं। चलो जी, फिर बाहर जाके मिलते हैं, हमारा काम होगा डन। कहते निकलो बाहर यहाँ से फटाफट। हाँ जी भी दोस्तों, अगर आपको हमारा कार वॉश का वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर जरूर करें। मोनो ग्रोवर यूएस से ऑन यूट्यूब, सो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आपको अगले वीडियो का जो है वो नोटिफिकेशन आ जाएगा। कोई अच्छा सा वीडियो डालेंगे उसको एंजॉय करें। और थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो और प्लीज़ सब्सक्राइब बटन जरूर दबाएं। थैंक यू सो मच, बाय बाय, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है जी, कुछ नई चीज़ के साथ। ओके।